नमस्कार साथियों। आज हम एलडीसी के फेज सेकंड टाइप टेस्ट के बारे में बात करते हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों ने कमेंट कर रखे थे कि टाइपिंग पे वीडियो बनाइए, तो आज हम टाइप टेस्ट के बारे में बात करते हैं कि टाइपिंग कब स्टार्ट करें और कितनी स्पीड होगी, क्या करना होगा और कैसे अच्छे नंबर आएंगे। अभी से स्टार्ट करें या बाद में एग्ज़ाम देने के बाद स्टार्ट करके अपन अच्छे कवर कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में अपन बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सेकंड फेज के अंदर क्या क्या महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये गति परीक्षण टाइपिंग टेस्ट है, वो हिंदी के अंदर भी होगा, इंग्लिश के अंदर होगा। हिंदी में 10 मिनट का होगा, 25 नंबर का। ऐसा ही इंग्लिश में होगा और 10 मिनट का, 25 नंबर का। और दक्षता परीक्षा दोनों में 10 मिनट की और 25-25 नंबर की होगी। यानी कुल मिला के हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग होगी वो 50 नंबर की और जो दक्षता परीक्षा है वो 50 नंबर की। अब क्या करते हैं, 100 नंबर का सेकंड फेज होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण फेज होता है। अब इन 50 में से आपका एक नंबर भी नहीं कटना चाहिए, यानी 50 में से 50 आने चाहिए और सभी के आते भी है, यानी दक्षता परीक्षा के एफिशिएंसी टेस्ट के। ये बहुत ही आसान होती है, इसको अभी आप इसके बारे में आपको सोचना भी नहीं है, एग्ज़ाम देने के बाद सोचना है। यानी ये 50 नंबर सभी के आते हैं। अब बात रहेगी ये 50, तो इन 50 में से आपका टारगेट रहना चाहिए 90 प्लस। 90 प्लस का टारगेट रहेगा तो आप अच्छी तरह से सिलेक्ट हो जाओगे। तो 90 प्लस का टारगेट रहने के लिए टाइपिंग आपको अभी से स्टार्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। तो 90 प्लस कैसे आएंगे उसके बारे में अपन बात करते हैं। 90 प्लस हिंदी के अंदर फॉन्ट होगा कृति देव 010 कृति देव होगा, और इसके अंदर कैलिब्री फॉन्ट है वो, कैलिब्री फॉन्ट है वो होगा। फॉन्ट ये रहेंगे। अब हिंदी के अंदर इस फॉन्ट के अंदर यदि आपको 25 नंबर का टेस्ट होगा, 22-23 नंबर लाने हैं, तो आपकी स्पीड 50 से 60 के बीच में आपको लानी पड़ेगी। यानी इतनी स्पीड आपकी आएगी, तब आप वहाँ आराम वहाँ और भी ज़्यादा कम हो जाएगी। और इंग्लिश के अंदर आपको 60 से 70 की स्पीड लानी पड़ेगी, तभी जाके आप वहाँ एडजस्ट कर पाओगे। अब हिंदी के अंदर 50 से 60 की स्पीड, इंग्लिश के अंदर 60 से 70 की स्पीड कितने टाइम में आती है, तो मैं बता दूं, हिंदी के लिए आपको कम से कम 5 से 6 महीने और इंग्लिश के लिए नॉर्मल बता रहा हूं 4 से 5 महीने इतनी स्पीड लाने में लग जाएंगी। तो अब क्या करना है, इतना टाइम बोर्ड दे देता है तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन कभी कभी क्या होता है 3 महीने के अंदर बोर्ड ये करवा देता है। अमूमन ऐसा होता नहीं है, लेकिन कभी हो सकता है। तो अब जो फ्रेशर बंदे हैं, जिन्होंने आपने यदि नॉर्मल टाइपिंग कर रखी है, यानी आपको टाइप करना आता है, 10, 15, 20 की स्पीड आती है, तो अभी आपको टाइपिंग नहीं करनी है। यानी अब जिसको टाइप आती है, नॉर्मल टाइप करना आता है, 10-15 की स्पीड आ रही है, 20 की स्पीड आ रही है, या आपने हाई कोर्ट का पेपर दे रखा है उसके लिए तैयारी कर रखी होगी, तो उनको अभी टाइपिंग नहीं करनी है, केवल पेपर पे फोकस करना है। अब जो न्यू विद्यार्थी है, जिन्होंने टाइपिंग के बारे में कुछ पता ही नहीं है, तो यदि आप जहाँ रह रहे हो वहाँ तैयारी कर रहे हो, तो वहाँ यदि पॉसिबल हो तो आप 1 महीने के लिए टाइपिंग कर लीजिए। यानी 1 महीने के लिए आपको क्या करना है, टाइपिंग करना है। 1 महीने की टाइपिंग से क्या होगा कि आपकी 10-15 की स्पीड आने लग जाएगी, और उसका फ़ायदा ये होगा कि आपको जब पेपर दे दोगे, अच्छा पेपर होगा, तो वो 1 महीना आप एडवांस हो जाओगे, जिन्होंने टाइपिंग नहीं कर रखी होगी, तो ये फ़ायदा होगा। और 100 नंबर का फेज है तो बहुत ही महत्वपूर्ण है।
तो मेरा तो यही कहना है, यदि आपके पास सुविधा है घर पे करने की या कंप्यूटर वगैरह है और या आप सिटी में तो कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो टाइपिंग की, या घर पे भी टाइपिंग कर सकते हो। तो ये कहने का मतलब है, यदि आप टाइपिंग करने के लिए आपके पास प्रॉपर सुविधा है तो आप टाइपिंग 1 महीने के लिए ज्वाइन कर लीजिए। बाकी जिसको नॉर्मल टाइपिंग आती है तो वो एक बार टाइपिंग मत करिए, पेपर पे ध्यान दीजिए।